अस्सलाम वालेकुम सबने बेलियो वीरत मित्रों मिलकर सारे है इतना वधे आज वीडियो करने का माशाल्लाह जी माल जब पहला भी आंदा हूँ नवा आंदा है भी तुम सारा दिखाने तो जे भरा यूट्यूब के वेदे पे चैनल सब्सक्राइब करो बेल आइकन बटन वाले क्लिक करो तो जे भरा फेसबुक के वेदे पे पेज में फॉलो करो लाइक करो तो सपोर्ट करो। ए पुराना माल जेड़ा माशाल्लाह जब कुछ पहला आंदा है नवा माल पर बने बरामदे उत्थे वो भी तुम दिखाने माशाल्लाह जी वेखो कुरबानी वाला सोहना साफ सुथरा माल है वेखो बकरी ए देखो माशाल्लाह जी वेखो कुरबानी वाला खूबसूरत तरीन माल आंदा है इधर वेखो ए बकरा वेखो माशाल्लाह ए वेखो ए देखो जी माशाल्लाह खूबसूरत माल कुरबानी वास्ते है देखो ए देखो माशाल्लाह ए जब पहला आंदा हा ए वो माल है ए देखो ते ए देखो तो हम चलने तो हम दूसरा भी माल दिखाने माशाल्लाह परसों रात में आए ने अब देखो अदर भी आए ने पर चलने तो हम भी दिखाने माशाल्लाह सामने अंदर ने वो तो ना जाके दिखाने ते देखो वो खसी ने सारे ते ए आंडू ने सारे माशाल्लाह ए देखो ए अपने भरावां से सस्ता तरीन अच्छा क्वालिटी आ सस्ता माल आंदा है ताकि कोई भरा ये ना कि साढ़े तो रेंज चोखे ने असी कुरबानी नहीं कर सकते क्योंकि जब तुम पता जूँ भी कुरबानी आती तो हर चीज़ अग लग जाती है शायद महंगी तो महंगी आती है लेकिन असी अपने गोट फार्म से अच्छे तो अच्छा तो सस्ता माल रखा है देखो माशाल्लाह ए पक्का ने तुम वीडियो खाई तो माशाल्लाह बिक भी गया जे ए बड़ा बकरा बिक गया ए देखो माशाल्लाह ए बकरा देखो ए देखो माशाल्लाह देखो माशाल्लाह जी शाहकान जोड़ी माशाल्लाह कुरबानी वैसे माशाल्लाह जी सस्ता ते अच्छा माल देखो ए छोटी जी वीडियो ही मेरे घर तुम पसंद आई होगी तो सारे भरा सपोर्ट करो ताकि चैनल खड़ी है सारे भरावां नूं मजीद अच्छी वीडियो दिए जल्द अल्लाह हाफिज़।